गली से आवाज आई, 100 रुपया में पूरे परिवार जिंदगी भर बैठ के खाए। बाहर निकलकर देखा तो साला चटाई बेच रहा था। दोगलापन तो देखो, क्रीम पाउडर के ऐड में लड़कियों को लेते हैं, लड़कों को सिर्फ बवासीर, दांत खाज, खुजली वाले ऐड में ही लेते हैं। आज नहाते समय गलती से अपने ऊपर ठंडा पानी डाल लिया था। वो तो अच्छा हुआ दरवाजा बंद था, आत्मा छत से टकराकर वापस आ गई। पता है, मेरे घर मेहमान आए, उनसे पूछा चाय लेंगे या ठंडा। वो बोले दोनों ले आओ। मैंने भी चाय में बर्फ डालकर दे दी। आदमी बोला, सर मेरी पत्नी लापता है। डाकिया बोला, ये डाकघर है, पुलिस थाना नहीं। आदमी बोला, ओ सॉरी सॉरी, साला खुशी के मारे कहां जाऊं समझ में ही नहीं आ रहा। आज 2 घंटे भैंस को नदी के पानी में नहलाया, फिर जाकर कीचड़ में लौट गई। गुस्सा तो बहुत आया, फिर सोचा फीमेल है, मेकअप तो करेगी ही।